जब भी गले में खराश हो, खांसी हो या जुकाम हो, इस तरीके की चाय बना के आप लोग जरूर पीजिएगा। इसके लिए 2 कप पानी लेंगे, इसमें 2 लौंग डालेंगे, आधी चम्मच काली मिर्च कुटी हुई, 1 चम्मच अदरक कुटा हुआ, 2 अमरूद के पत्ते इस तरीके से तोड़ के डालेंगे इसको, 1 चम्मच चाय पत्ती, 2 चम्मच चीनी डाल के इसको लो फ्लेम पर गैस पे रख देंगे। 10 मिनट के बाद जब इस तरीके का उबाल आने लगे तब इसमें दूध डाल देंगे और दूध डाल के 10 मिनट के लिए इसको फिर से छोड़ देंगे। 10 मिनट हो चुके हैं। इस तरीके से चाय बना के आप लोग जरूर पीजिएगा, इससे बहुत आराम मिलता है।